क्या आप जानते हैं ये ट्रक जमीन को लगभग छूती हुई चलती है, तो ऐसे में ये स्पीड ब्रेकर और गड्ढों से कैसे निकल पाती है और आखिर इसे इतना नीचे बनाने की क्या जरूरत है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, इन ट्रकों से हैवी इक्विपमेंट का ट्रांसपोर्ट किया जाता है और ये ट्रक सेंसर और हाइड्रोलिक सिस्टम से लैस होता है। जब ये गाड़ी स्पीड ब्रेकर पर पहुंचता है तब इसके सेंसर एक्टिव हो जाते हैं और ऑटोमेटिक हाइड्रोलिक सिस्टम से पूरे ट्रक को ही ऊपर उठा लेते हैं। इन ट्रकों को इतना नीचे इसलिए चलाते हैं ताकि इस पर लदा भारी सामान किसी फ्लाईओवर से न टकरा जाए। पहले जब इस तरह के लो वेट ट्रेलर नहीं थे तब रोड को खोद के ट्रक को बाहर